الذين آمنوا قرآن دا اسلوب سمجھیں ذرا جے قرآن دا اسلوب سمجھیں تے گلیں میں سمجھ آئے گی اللہ مسلمانا دے وچوں اہل ایمان نو مخاطب ہو رہے نے نا اہل ایمان کیڑے ہویا کردے نے جڑے کلمہ پڑھنے تو بعد عملاں دے اندر زندگی گزار دے نے جڑے کلمہ اللہ تے اللہ دے رسول دا پڑھ دے نے گل وی اللہ تے اللہ دے رسول دی من دے نے جڑے کلمہ اللہ تے اللہ دے رسول دا پڑھ دے نے او آنکھے وی اللہ تے اللہ دے رسول دے لگ دے نے جڑے کلمہ پڑھ دے نے اللہ تے اللہ دے رسول دا اونا دیاں عبادتاں دے طریقے اللہ تے اللہ دے رسول دی مرضیوں ہویا کر دے نے او ایمان والے اللہ اکبر ایمان والے انو خطاب ہو رہے آئینا فرمایا کتب علیکم الصیام فرمایا کہ روزے جڑے نے نا اے لکھ دتے گئے نے فرض کر دتے گئے نے نا تہاڈے تے کما کتب للذین من قبلکم اوے جویں تہاڈے تو پہلے لوگاں تے روزے فرض سننا یعنی کو نئی بات نہیں ہے نا کو نویں گل نہیں ہے نا ہاں ہاں ذرا انہاں دا روزہ ٹف ہویا کردا سی انہاں دا روزہ تے بڑا مشکل ہویا کردا سی امت محمدیہ تے اللہ نے ترس کھاندیا ہویا انہاں دیاں سحریاں دے اندر وی برکت فرما چھڈیے انہاں دیاں افطاریاں اندر وی برکت فرما چھڈیے اللہ دے نبی نے فرمایا سحری ضرور کریا کرو سحری ضرور کریا کرو کیونکہ تہاڈی سحری دے اندر اللہ نے برکتاں رکھ چھڈیاں نے اللہ اکبر کبیرہ فرمایا اللہ اگے فرمایا کہ نا کما کتب للذین من قبلکم کیوں تہاڈے تے انہاں تے تے تہاڈے تے کیوں روزے فرض کیتے گئے فرمایا لعلکم تتقون فرمایا متقی بن جاؤ پرہیزگار بن جاؤ اللہ کولو ڈرن لگ جاؤ اللہ سونے دے آنکھے لگن لگ جاؤ رب دیاں منن لگ جاؤ اس کر کے روزے فرض کیتے گئے نے نا ہن جدوں نکاح پڑھایا جاندا بچہ بچی انہاں دے نوجوان ہو جاندے نے نا شادی دی عمر نو پہنچ دے نے نا رشتہ داریاں دے اندر معاملات تبدیل ہوندے نے نا نکاح پڑھایا جاندا اے نکاح دے اندر تین آیتاں پڑھیاں جاندیاں نے نا جلنا دے اندر اتقو وتقو اتقو اتقو وتقو یعنی کہ ڈرایا جاندا اے نا یعنی میاں بیوی دوواں نو ڈرایا جاندا اے اللہ کو ڈر کے زندگی گزارنی ہے اگر بیوی اپنے خاوند دے حقوق نو سلب کرے گی اللہ نو یاد رکھے او فیصلے والا دن آئے گا جدوں سارے معاملے پلڑے دے اندر ڈال دتے جان گے اگر خاوند اپنی بیوی دے معاملے دے اندر اللہ کو نہیں ڈردا او دے حقوق سلب کردا اے اونوں وی ڈرنا چاہی دائنا یعنی ایتھے بھی تتاقون تاکہ رب کلو ڈرن لگ جاؤ جڑا بندہ اللہ کلو ڈردا نہیں ہے رب دا تقوی اختیار نہیں کردا میں تے انہوں بندہ ہی نہیں سمجھدا او بندہ کادا او بندہ کادا جے دے اندر بندگی نہیں او بندہ کادا اللہ فرماندے نے یا عبادی اے میرے بندو اللہ فرماندے نے مختلف جگہ تے قرآن پاک اندر اللہ سبحانہ و تعالی مخاطب فرماندے نے میرے بندو کہہ کر کے
ते बंदा रब दी मन्ने ही ना ते फिर वो बंदा कादा होया, वो बंदा ते ना ना होया। अल्लाहु अकबर कबीरा, जरा तवज्जो फरमाते हैं जाना, जरा गल्ला दूर निकल दिया चलिया जा रही ने। इब्ने माजा दी रिवायत बयान करदा जावा, बल्कि इब्ने हब्बान अंदर रिवायत मौजूद, सहीहुल जामे दे अंदर इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इनू सहीहुल जामे दे अंदर भी नकल फरमाया है ना। हजरत तलखा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला बयान कर देने ना, कहने ने के दो आदमी अल्लाह दे रसूल दी खिदमत दे अंदर बयाक वक्त हाजिर होंदे ने ना। इको टाइम अंदर दो बंदे अल्लाह दे रसूल दी खिदमत दे अंदर हाजिर होए, आकर के सलाम अर्ज की ना अल्लाह दे रसूल दे कोल बैठ करके उन्होंने इस्लाम कबूल फरमा लिया है ना, इस्लाम कबूल कर लिया। एदे तो बाद उन्हां विचों एक बंदा अल्लाह दी ज्यादा इबादत करने वाला वो बंदा शहीद हो गया है। रावी ने ख्वाब अंदर वेख्या कि दूसरा बंदा शहीद होने नालों पहले जन्नत अंदर जा रहा है। इदारे ताजुब होया, हजरत तला सवेरे लोगों नू ख्वाब सुनांदे फिरदे ने, कहंदे ने यार वो बंदा शहीद होण वाला मेरी ख्वाब अंदर बाद अंदर जन्नत अंदर जांदा है। जेड़ा बंदा शहीद नहीं होया, यानी शहीद होने वाला बाद अंदर जन्नत अंदर गया, ते जेड़ा शहीद नहीं हो पहले जन्नत अंदर चला गया। इजहारे ताज्जुब कीता कि यार मामला की है, तुसी भी बात कुछ समझ गए कुछ नहीं समझ सके। शहीद जेड़ा अल्लाह दे कलमे नू बुलंद कर दिया होया, अल्लाह सोने दे अहकामात नू नाफिज कर दिया होया, रब दी राह दे अंदर लड़ दिया होया, किताल कर दिया होया, जामे शहादत नोश फरमांदा है, ओदे बारे अंदर सरवरे कौनैन ने फरमाया, फरमाया ओदा कतरा खून दा जमीन ते बाद अंदर गिरदा है, अल्लाह ओदे गुनाहां नू पहले मुआफ फरमा छड़ देन। ए शहीद, अल्लाहु अकबर, अल्लाह यानी ख्याल कर रहे ने ना, शहीद बाद अंदर जन्नत अंदर गया, ते दूसरा बंदा पहले जन्नत अंदर चला जाता है ना। इवें अल्लाह रसूल की खिदमत दे अंदर आदर होए ने ना, अल्लाह रसूल दे कोल आए, आके अर्ज करदे ने अल्लाह रसूल ओ जेड़े तुहाडे कोल तो बंदे आए ने ना, उन्होंने इक्को वेले इस्लाम कबूल किया। हजरत तला फरमा बयान करदे ने या रसूल अल्लाह, अल्लाह रसूल मैं ख्वाब अंदर वेख्या इंज इंज होया है ना। अल्लाह दे नबी ने फरमाया जेड़ा बंदा एक साल बाद फौत होया, क्या ओदी जिंदगी दे अंदर रमजान नहीं आया। सही हदीस मुबारक पेश कर रहे हैं, तीन हदीस दियां किताबां दा हवाला दिता, सही हुल जामे इमाम अल्बानी दा भी हवाला दिता, तवज्जो फरमाना जरा। अल्लाह दे नबी ने फरमाया क्या वो बंदा एक साल बाद फौत नहीं होया। जी जी या रसूल अल्लाह, फरमाया उन्हें साल भर इबादतां कीतियां, नमाजां पढ़िया, साल भर दियां नमाजां पढ़ियां, आहा फिर दोहरा दिया, साल भर दियां उन्हें नमाजां पढ़िया, मैं तू नेड़े ही नहीं लगदे, मैं तू नेड़े ही नहीं लगदे, नेड़ों लंघते भी कोई नहीं तो लगते भी कोई नहीं। हजरत रसूलुल्लाह ने फरमाया साल भर उन्हें नमाजा पढ़िया और रमजान के रोजे रखे ने ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया जन्नत के अंदर उन्होंने दोवों के दरमियान जमीनों आसमान जितना फासला है। जेड़ा साल बाद फौत होना ला ना, ओदा दर्जा जमीन तो आसमान है ना, जिवें इतना ज्यादा अल्लाह ने बुलंद फरमा छड़िया। अल्लाहु अकबर कबीरा। हुण ते रमजान दे रोजे रखने ने ना,
रखवाने भी ने इंशाल्लाह। अल्लाह अकबर, जरा तवज्जो फरमांदा जा, जरा आगे चलता जा। नसाई शरीफ हदीस पाक दी किताब ना सहीहुल जामे दे अंदर भी रिवायत मौजूद, रावी हदीस इमामुल मुहद्दिसीन हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला बयान कर दे, अल्लाह के नबी ने फरमाया अताकुम रमज़ान, तुहाडे कुल रमजान आ गया, शहरुम मुबारकुन, ए बाबरकत महीना है ना, फरज अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला, यानी ये दिन अंदर अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने फर्ज कर दिता कि ना अलैकुम सियामहु, तुहाडे ते रोजे फर्ज कर दिते गए ने ना, तुफ्तहु फी अबवाबुल जन्ना, फरमाया इहदे अंदर जन्नत दे दरवाजे अबवाबुल बाबुल, नहीं क्या हुजूर ने फरमाया, नहीं हुजूर ने फरमाया अबवाबुल जन्ना, इहदे अंदर जन्नत दे दरवाजिया नू खोल दिता जांदा के ना, नाले फरमाया वतुगलकु फीही अबवाबुल जहीम, और जहन्नम दे दरवाजिया नू पाबंद, उन्हां नू मुअल्लक कर दे, उन्हां नू तो उन्हां नू ताले लगा दिते जांदे ने ना, नाले अल्लाह दे नबी ने फरमाया वतुगल्लु फीही मरदहु शयातीन, और जेड़े सर्कस जिन होया करदे ने ना, शयातीन होया करदे ने ना, इन्हां नू पाबंदे सलासल कर दिता जांदा है, नाले अल्लाह दे नबी ने फरमाया लिल्लाही फी लैलतुल, इहदे अंदर अल्लाह ने रात बनाई है, रात ते अल्लाह ने सारियां बनाइया ने, यानी दे चढ़दा है ते रात आ जांदी है ना, अल्लाह ने दे अंदर एक रात रखी है ना, अल्लाहु अकबर, खैरुम मिन अल्फ शहर, अल्फ अलिफ, असी अलिफ जिन्हों बोलने हाँ उन्हों तुसी अल्फ बोलोगे तो की बनेगा, जिन्हों तुझे अरबी आंदी बोले जरा, हजार बनेगा, अल्फ। शहर, शहरुम मुबारकुन, शहर किनू कहंदे ने, महीने नू, याद करया करो ये चीज़ा, अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाह ने जड़ी ओ रात बनाई है, और रात दी इबादत दा सवाब हजार महीनिया नालों बेहतर है, अल्लाहु अकबर, उम्मत मुहम्मदिया अल्लाह ने केडे ही तरस खादे मेरे तेरे ते, एक रात इबादत कर ली, एक रात जिंदगी दे अंदर जिन्नू नसीब हो गई ते ओ रात ओदी कबूल हो गई, ओदे ते बारे नियारे हो गए अल्लाह दे दरबार अंदर, नाले अल्लाह दे नबी ने फरमाया मन हुरीमा खैराहा फाकद हुरीमा, ए मैं जड़ी बात कर रहा सा ना कि अगे चल के मैं हदीसे पाक बयान करांगा, जड़ी मैं बात की थी सी के लोग खा रहे ने पी रहे ने हयाई कोई नहीं, अल्लाह दे नबी ने फरमाया जिन्ने दा चंगा एहतराम कीता, जिन्ने दा इकराम कीता, जिन्ने दा ख्याल रखिया ओदा भी ख्याल रखिया जाएगा, जिन्हें चंगिया जानिया उन्हों भी रब दे दरबार अंदर चंगिया जानिया जाएगा, पंजाबी अंदर इवें भी तर्जमा बनेगा ना, अल्लाहु अकबर, हजरत जाबिर बिन हजरत जाबिर को रिवायत बयान करता जावा, अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्ना लिल्लाहि ताला इंदा कुल्लि फितरिल इंदा कुल्लि फितरिल, अल्लाहु अकबर, अल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने हर अफतारी दे वेले उतका मिलनार, हर अफतारी वेले हर अफतार दे वक्त उताका, उताका गर्दन दी जमा
उताका अल्लाह गर्दना नु जहन्नम दी अग तो आजाद फरमांदे ने। मुसलमान अफतारी करदे ने, अल्लाह दे फरिश्ते लिख रहे होंदे ने, अल्लाह फरमांदे ने लिख दियो मैं अफतारी करने वालियां दियां गर्दना नु जहन्नम दी अग तो आजाद फरमा छड़िया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह फरमाया वज़ालिका फी कुल्ली लैलतिन, हर शाम एवें ही हुंदा रहिंदा है ना, यानी हर अफतारी वेले अल्लाह गर्दना नु जहन्नम दी अग तो आजाद फरमांदे रहिंदे ने ना। अगे सुनदा जा जरा अल्लाह, हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला बयान कर देने ना, बेशक अल्लाह के नबी ने फरमाया बेशक अल्लाह ताला ने हर दिन रात अंदर बहुत सारे लोगों यानी रमजान उल मुबारक के अंदर जहन्नम तो आजाद फरमाते ने, हर दिन रात अंदर मुसलमान की एक दुआ कबूल फरमाई जाती है। ओ सोनिया रब कोलों मंगण दा वल ते पा जरा, आदत ते बना रब कोलों मंगण दी, तू रब कोलों मंग मुआफी मंग अल्लाह तेनू अता फरमा देंगे। अल्लाहु अकबर लाला। अगे चल जरा सुनदा जा जरा, फमन ज़ुहज़िहा अनिल नारी व उदखिलल जन्ना, फरमाया जेड़ा बंदा अग कोलों बचा लिया गया अजाब अनार कोलों, अजाब यानी अग कोलों जेड़ा बंदा बचा लिया गया और जन्नत अंदर दाखिल फरमा दिता गया, फरमाया फ़क़द फ़ाज, फरमाया तहकीक ए बंदा ते कामयाब हो गया है ना। फरमाया लोगों लोगों अल्लाह दा कुरान बोलदा पिया जे, फरमाया वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ओ लोगो ए दुनिया नु जेदे ते तुसी इक्तिफा कर बैठे हो, ए दुनिया जेदे ते तुसी सारे दे सारे सारी दी सारी तवानाई खर्च कर बैठे हो, ओ लोगो ए दुनिया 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 सुबह शाम दुनिया दुनिया अल अपने वाले हो, सुबह शाम माल जमा करने वाले हो, सुबह शाम तिजोरियां भरने वाले हो, सुबह शाम गिनतियां दे अंदर लगे रहने वाले हो। फरमाया ओ मल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ए धोखे तो इलावा कुछ नहीं है, ए ते धोखे दा समान है। अल्लाह अल्लाह जी असी सारे दुआ करने आ, अल्लाह दुनिया वाले धोखे कोलों सानू बचा ले, अल्लाह आखिरत दी तैयारी करने दी रमजान दे रोजे रखने दी ओदा एहतराम ते इकराम करने दी तौफीक अता फरमा दे। अल्लाहु अकबर। अगे जरा सुनता जा, तिर्मिज़ी इब्ने माजा तरगीब तरहीब अंदर इमाम अल्बानी इस रिवायत नु लेकर के आए ने, इमाम मुहद्दिसीन हजरत अबू हुरैरा बयान कर दे ने ना, अल्लाह अल्लाह जदों रमजान की पहली रात आती है शैताना नु सरकस जिन्ना नु जकड़ दिता जाता है ना, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिते जाते ने, कोई खुला नहीं छड़िया जाता और जन्नत के दरवाजे खोल दिते जांदे कोई बंद नहीं कीता जांदा। वैदरों वायु ना दी मुनादिन, वायु ना दी मुनादिन, एक पुकारने वाला मुनादी करने वाला पुकारने वाला पुकार मारदा है ना, कहंदा या बागी अल खैर अकबिल, या बागी अल खैर अकबिल, या बागी अल खैर अकबिल, ए नेकी करने वाले वद वद के नेकी कर, बढ़ बढ़ के नेकी कर। ना ले मुनादी करने वाला कहंदा है ना, कहंदा की है, कहंदा या बागी अशर अकसर, या बागी अशर अकसर, ओ बुराई करने वाले आ बदी करने वाले आ रुक जा छड़ दे बदी तो बाज आ जा, ए मुनादी करदा के ना। अल्लाह लागे जरा सुन जा, इस महीने नु एवें ना जानिया कर, एदे अंदर जेड़ा बंदा उमरा करदा है अल्लाह इस महीने दी बरकत दे नाल ओदे उमरे
तैनू हज जिन्ना सवाब अता फरमा दें दिन। ये ते टाइटल दे तौर ते मैं बात कीती है, हदीसे पाक सुनावा, ईमान वध जाए, ईमान दिया बहारा इमें बरस पैन, आसमाना दिया बुलंदियां तक ईमान चला जाए। अगे हदीसे पाक सुनते हैं, जाना जरा, बुखारी और मुस्लिम अंदर रिवायत मौजूद है ना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया, फरमाया जिन्ने रमजान अंदर उमरा कीता एवें ही है जिवें उन्ने मेरे नाल हज दी कदा दे छोड़ी। रमजान अंदर उमरा करने वाला एवें समझे जिवें उन्ने मेरे नाल ही हज कीता है। बाद अंदर आने वाले उम्मती सोचणगे ना कि किस्मत से जो मैं, किस्मत से जो मैं तेरा जमाना पाता आका, तेरे कदमों में, तेरे कदमों में मैं जान अपनी लुटाता आका, और तू जो मेरे घर और मेरी मस्जिद आया होता, कौन आया है, कौन आया है, मैं किस किस को बताता आका। मुसलमान ख्याल करन के अल्लाह दे रसूल दी जिंदगी पाई होंदी, काश असी हुजूर दे वेले होंदे। अल्लाह लाला मेरे नबी ने फरमा दिता, हुजूर फरमाया जिन्ने रमजान अंदर उमरा कीता एवें ही जिवें उन्ने मेरे नाल हज कीता। अल्लाह अकबर कबीरा। अगे जादरा के सुनदा जादरा, एक और हदीस पाक सुनांदा जावा, ये भी बुखारी और मुस्लिम अंदर मौजूद देना। अल्लाह के नबी ने फरमाया मन साम रमजान ईमान व इख्तिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बिही, जिन्ने रमजान दे रोजे रखे ईमान दी हालत अंदर, इख्तिसाब दी हालत अंदर, ईमान दी हालत, इख्तिसाब दी हालत की समझ आई बात, अंदर ईमान होया, कहंदे नहीं आ मोमन बंदा है, समझ आ गई ना उन बात दी, अंदर ईमान होया और रमजान अंदर रोजे रख के अपना इहतिसाब कर रहा होया, अपने इहतिसाब दी उन्हों किसे दुनिया जान दी फिक्र नहीं, उन्हों अपने ईमान ते इहतिसाब दी फिक्र उस बंदे दे बारे अंदर। फरमाया गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिही, ओदे पिछले सारे गुनाह माफ कर दिते जाणगे। अल्लाह अकबर कबीर, पिछले सारे गुनाह माफ हो जाणगे, शर्त की है ईमानम व इहतिसाबा, ईमान और एहतिसाब शर्त है, गुनाह सारे अल्लाह मुआफ फरमा देंगे। अगे सुनदा जा जरा, अल्लाह अल्लाह बोझ समझ के नहीं, खुश दिली दे नाल गनीमत सफर कर दिया होया। अल्लाह अल्लाह जेड़ा खुश दिली दे नाल बोझ नहीं समझे, खुश दिली दे नाल यानी चा चढ़ जान रमजान आवे, पंजाबी च तर्जमा, ओनू चा चढ़ जान जदो रमजान आवे, ओदे चेहरे की मुस्कुराहट ईमान ना होवे, वो ते उड़िया फिरे, वुजू करता जावे ते नफल पढ़ता जावे, वुजू करता होवे ते नमाज़ां पढ़ता जावे, वुजू करके आवे ते रात खलो करके कयाम करे तरावी अंदर, कयामुल्लैल दे अंदर, ओ बंदा यानी जिन्हों रमजान दा चा चढ़िया होवे, खुशी दे नाल बोझ समझण वाला इस हदीसे पाक दी मद अंदर नहीं आउंदा। जेड़ा खुशी नाल अमल करेगा ओदे सारे दे सारे पिछले गुनाह माफ कर दिते जाणगे। ना अगे जरा सुन जरा, अल्लाह अल्लाह बेमिसाल अमल ते दाजर भी अल्लाह नू मालूम है ना, मुस्लिम शरीफ दी हदीस है ना, अल्लाहु अकबर, इबने आदम दा हर नेक अमल कई गुना वधा दिता जांदा है ना, एक दस दे बराबर, एक नेकी की थी दस दे बराबर सवाब मिल गया,
कई गुना इबने आदम दा अमल उदी नेकी नू कई गुना बढ़ा दिता जांदा है। नेकी एक की बल्कि इथों गल शुरू की थी। नीयत कीती नेकी कीती कोई नहीं हले नीयत अंदर गल है। अल्लाह फरमाया मेरे बंदे दी एक नेकी लिख छोड़ो हजे सोचा ही तो सवाब मिल गया सुबहान अल्लाह। फरमाया दस गुणा बधा दिता जांदा है हत्ता के 700 तक नू एक दा सवाब मिलता है। अल्लाह दे नबी ने फरमाया अल्लाह फरमांदे ने इलसौम जेड़ा बंदा मेरे वास्ते रोजा रखता है फा इन्नहू ली बेशक ने रोजा रखिया मेरे वास्ते वानाजी भी और मैं आप ही ओदी ओनू जजाता फरमावांगा। एक दूसरी रिवायत अंदर आंदा वा आना उजजा भी मैं आप ओदी जजा बन जांगा। पंजाबी अंदर गल एवें समझे अल्लाह फरमांदे ने मेरा बंदा मेरा रोजेदार फरिश्तिया ने लिखा गया कि अल्लाह तेरे वास्ते रोजा रखिया सवाब नहीं लिखिया होएगा। अल्लाह फरमान गए मंग मेरे बंदे मैं तेनू अताओ फरमावा मंगे ते सही जिमें तू मेरे नाल राजी तू जिथे जाके राजी होवेगा मैं तेनू उथे ही राजी फरमा देंगा। अल्लाह फरमाते नहीं यानी बेमिसाल अमल है ते बेमिसाल दा अजर है। अगे जा अगे चल जरा सुनदा जा जरा अल्लाह अल्लाह क्योंकि अल्लाह अल्लाह फरमान गए इस बंदे ने मेरी वजह करके खाना पीना छड़ दिता मेरी वजह मेरी वजह करके अपनी शहवत नु छड़िया खान पीन नु छड़िया इस करके मैनू इतना ज्यादा सवाब अता फरमावांगा ना। नसाई शरीफ दी रिवायत बयान करता जावां हजरत अबू उमामा हुंदे ने ना अल्लाह दे रसूल को लाके अर्ज करते ने या रसूल अल्लाह मैनू कोई ऐसा अमल बताइए अल्लाह दे नबी जी कोई ऐसा अमल बतलाइए कि जे देते मैं अमल करा। एक रिवायत अंदर आंदा है ऐसा अमल बतलाइए जे दे नाल मैनू नफा होवे मैनू फायदा पहुंचे। एक रिवायत दू एक होर रिवायत अंदर आंदा है हुजूर ऐसा अमल बतलाइए जड़ा मैनू जन्नत अंदर दाखिल कर छोड़े। अल्लाह के नबी ने फरमाया अलैका बिस्सियाम वो अमल रोजा है फइन्नहू ला इदला लहू ऐसा अमल तो फिर प्यारे यार रोजा ही है। हजरत अबू मामा हुजूर ने फरमाया प्यारे अबू मामा ऐसा अमल ते फिर रोजा ही है ला इद ला लहू ओदे बराबर ते कोई और अमल है ही नहीं ते फिर रोजा ही है तो रोजे रखिया कर। अल्लाहु अकबर कबीरा रोजादार रोजेदार नू अल्लाह ने बड़िया खुशियां ता फरमाइया बड़िया बड़िया खुशियां नसीब होन गईयां ना। लिस्साइमी फरहतान रोजेदार वास्ते दो खुशियां केड़ियां यफराहुहुमा जेड़ियां उन्हें खुश कर देनगियां जेदे नाल तरो ताजा हो जाएगा इदा अफ्तर फरीहा सुबह दा रोजा रखिया नजरां दी हिफाजत कीती हत्थां दी हिफाजत कीती कदमां दी हिफाजत कीती अपनी सारी हिफाजत कीती अपने आप नू बन झूड़ करके रखिया अपने आप नू रोक करके रखिया अपने आप नू स्टिल कर लिया। अल्लाह दे नाम वास्ते के रोजा रखिया होया किधरे खराब ना हो जावे एहो जिहा रोजेदार जदों अफतार करदा है ते उहनू खुशी नसीब होंदी है। अल्लाह वाले जिहड़े अल्लाह वास्ते रोज़ा रखते ने ना वो इस रिवायत दी पीक नू पहुँच गए ने कि अफतारी जदों करते ने ना हालांकि खजूरां उस वेले सामने पईयां हुंदियां समान सामने पिया हुंदा है तो भुख महसूस ही नहीं हो रही हुंदी और जदों अफतारी करता है तो एक अजीब जी किस्म की खुशी हुंदी उस वक्त ये वो खुशी है जिहदा हजूर ने तज़करा फरमाया। दूसरी खुशी
फरमाया वाइदा लकिया रब्बहु, जदों अपने रब नाल मुलाकात करेगा, बिसौमी ही रोजे की वजह करके, अल्लाह जड़े उस वक्त ओनू नवाजणगे उस वक्त भी ओनू बड़ी खुशी होएगी। ओ मुसलमाना, रोजे नू एवें ना समझिया कर, ये रोजा ते ढाले। अल्लाह दे नबी ने फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत, अबू हुरैरा रावी हदीस ने ना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया वसियाम जुन्नतुन, और जड़ा रोजा ये ना ढाले ढाले, और तुहाडे विचों जदों कोई बंदा रोजे की हालत के अंदर होवे, ना शायस्ता बात ना करे, ना शायस्ता शायस्ता गुफ्तगु, उम्दा गुफ्तगु, अच्छी गुफ्तगु, ना शायस्ता गुफ्तगु, गालम गलोच की बात नहीं हो रही भाई। वो मेरे सोने वीर, मेरे भाई, गालम गलोच ते झगड़ा ते लड़ाई की बात नहीं हो रही, ना शायस्ता बात ना करे, एहो जिहा भी कोई लफ्ज़ ना बोला है बोले जेड़ा किसी दूसरे मुसलमान नु तकलीफ पहुँचावे, ऐसा भी लफ्ज़ ना बोले। अल्लाहु अकबर, अल्लाह, लड़ाई झगड़े को परहेज करे। अगर कोई ओदे नाल बंदा गाली गलोच करता है, गालियाँ कढ़दा है, गालम गलोच करता, लड़ाई झगड़ा करता है ना, अगों नू आखे इल्ली इल्ली साइमुन, ओ वीर सोने, मैं ते रोजे ना लाना, मैं ते रोजा रखिया होया है, मैं अपना रोजा खराब नहीं करना चाहता। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, निसाई दी रिवायत सुनता जा, इब्ने माजा अंदर भी मौजूद, अल्लाह ने भी फरमाया अस्सियामु जुन्नतुन मिनन नारी का जुन्नतिन अहदुकुम मिनल क़िताल। फरमाया रोजा ढाले अग कोलो, जिवें तुहाडे विचों कोई बंदा लड़ाई दे दरमियान, जिहाद दे दरमियान, किताल दे दरमियान तलवार ते ढाल इस्तेमाल करदा है, अगर कोई वार करे ते ढाल नाल उहनू रोकदा है। अल्लाहु अकबर कबीरा, ये रोज़ा भी अग कोलों एवें ढाल बन जाएगा। हुजूर ने फरमाया अल्लाहु अकबर, इन्हां रोजेदारां वास्ते अल्लाह ने खसूसी बाब तैयार फरमाया, उहदा नाम बाबुर रियान है ना। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह, नमाजी बाबुल सलात अंदरों दाखिल होएगा, मुजाहिद बाबुल जिहाद विचों दाखिल, एवें सदका करने वाला बाबुल सदका दे विचों दाखिल होएगा ना। अल्लाह अल्लाह, हजरत अबू बकर सिद्दीक अल्लाह दे नबी दे कोल बैठे हुए, मेरे नबी फरमाई जा रहे ने फुलां फुलां दरवाजे च दाखिल होएगा, फुलां फुलां दरवाजे च दाखिल होएगा, फुलां फुलां दरवाजे च दाखिल होएगा ना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अर्ज करते ने, या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे रसूल जी, क्या कोई ऐसा बंदा भी होएगा जेड़ा हर दरवाजे च दाखिल हो सके? अल्लाह दे नबी ने फरमाया नाम नाम, हाँ, वारजू अंतकुना मिलहुम, हाँ मेरे प्यारे अबू बकर, तेरी जाते तेरे वास्ते जन्नत हर बुआ का वादा मारेगा। सिद्दीक इधर आइए, इधर से दाखला फरमाइए, सिद्दीक तू होएगा। अल्लाहु अकबर, ला ला ला, रोजा सिफारिश करेगा ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया अस्सियाम वल कुरान, रोजा ते कुरान, ओ हाफिजो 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 ते कारियो, अस्सियाम वल कुरान यशफान लिल अब्दी यौमल कियामा, एवें यानी रोजा ते कुरान ए बंदे वास्ते दोवें सिफारिश करनगे ना। यकूल सिया, रब दे दरबार अंदर रोजा आखेगा ना, रोजा अर्ज़ा लाएगा, आई रब्बी मनअतुहुल, आई रब्बी मनअतुहु ताम वशहवा, मेरे रब जी इन्हें मैनू रखिया, मेरी वजह करके खादा पीता कुछ नहीं, अपनी शहवत नु दूर रखिया। अल्लाह जी, अल्लाह सुनिया ना ले आखेगा फशफ़िअनी फी, अल्लाह मेरी सिफारिश इहदे बारे अंदर कबूल फरमा। एक मसले की बात समझना, रब दे दरबार अंदर सिफारिश ओ करेगा जिन्हों अल्लाह इजाजत फरमाणगे, ते जिन्हों
शफात दी, सिफारिश दी, इजाजत मिलेगी उदी शफात नू कबूल भी कीता जाएगा। हाँ हाँ हाँ, एवं ही कुरान बोलेगा ना, अल्लाह सुनिया, अल्लाह जी मना तू बिरली, अल्लाह रात सारी खड़ोता रह जाता तरावियां दे अंदर, अल्लाह कयामुल लैल दे अंदर खड़ो खड़ो के दे पैर सुज जांदे, अल्लाह मैनू सुनता रहिंदा, मैनू सुनदियां सुनदियां पूरी रात गुजार छड़दा, अल्लाह रात दा हिस्सा गुजार देंदा, मैनू बड़ा सुनदा सी, अल्लाह फशफिनी फी, अल्लाह मेरी सिफारिश भी कबूल फरमा, एदी सिफारिश नु भी कबूल फरमा लिया जाएगा। रोजादार जदों शाम दा वेला हुंदा गे ना, एदे मुंह अंदरों एक समैल आंदी है ना, बुसां आंदी है। अल्लाह ने उहदा तज़किरा फरमाया, बुखारी और मुस्लिम दे अंदर रिवायत मौजूद है ना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही, उस जात दी कसम है जिदे कब्जा है कुदरत दे अंदर, मैं मुहम्मद दी जान है। मेरे नबी ने कसम खा करके फरमाया, ला खलूफ फमिसाइम यतयब इंदल्लाह मिन रीहिल मिस्क। ये उस वक्त जेडे रोजेदार दे मुंह दे विचों जेडी बुसांद आंदी है ना, ते कई लोग इथों मसवाक करना ही छड़ दिंदे। एक मैं हजरत साहब नू टीवी ते सुन रहा, मिसवाक ना की जाए वो खुशबू रब को बहुत पसंद होती है। ओ भाई किथे आया, कलमा अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दा पढ़िया, ते गल्लां कोलों क्यों बनाउना है, दीन नू कोलों क्यों खराब कीता जांदा है। मिसवाक करनी है, मिसवाक करनी है, बस इतना फरमाया कि गले दे अंदर नहीं करनी, अगे तक नहीं मिसवाक मारनी, दंदा दंदा ते करनी मिसवाक, मिसवाक करो। उस वक्त जेड़े ओदे मुंह दी ओ जेड़ी मेदे दी एक बुसांद बनती है ना, बंदिया तेनू एक दूजे की चंगी नहीं लगती, अल्लाह फरमाते ने मैनू मिस्क नालों चंगी लगती है।